वेलकम टू ध्वनिस किचन। आज मैं एक फेमस गुजराती नाश्ता बनाऊंगी, सेव खमनी। इसके लिए मैंने 2 कप चना दाल ली है। उसको हम पानी डाल के 6-7 घंटे के लिए भिगो देंगे। अब हम इस चना दाल को मिक्सचर ग्राइंडर में क्रश कर लेंगे। इसको क्रश करते वक्त पानी ज़्यादा ना डालें। तो ये बैटर रेडी हो गया है। आप देख सकते हैं ये कितना थिक बैटर है। अब हम इसमें 1/4 टीस्पून हींग डाल देंगे, 1/4 टीस्पून हल्दी पाउडर, टर्मरिक पाउडर, जिंजर गार्लिक एंड ग्रीन चिली पेस्ट, लहसुन अदरक और हरी मिर्च की 2 टेबलस्पून पेस्ट, 1/4 टीस्पून नींबू के फूल, 2 टीस्पून शुगर, सॉल्ट टू टेस्ट, टू टेबलस्पून ऑयल, अब उसको बराबर मिक्स कर ले। 2-3 मिनट तक उसको अच्छे से मिक्स कर ले। तो अब ये मिक्स हो गया है। अब मैं इसको माइक्रोवेव में स्टीम करूँगी। इसके लिए मैंने माइक्रोवेव का जो कंटेनर होता है उसमें मैंने ऑयल लगा के उसको ग्रीस कर दिया है। उसमें हम बैटर डाल देंगे और उसको 9 मिनट्स तक माइक्रोवेव करेंगे। अगर आपके पास माइक्रोवेव नहीं है तो एक बड़े से बर्तन में पानी भर के स्टैंड रख के फिर उसके ऊपर स्टील का बड़ा सा बाउल रख के उसमें बैटर डाल दें और उसको 20 मिनट्स तक स्टीम कर लें। तो ये बैटर अब स्टीम हो गया है। इसको मैंने 9 मिनट तक माइक्रोवेव किया था। अब हम इसको ठंडा होने देंगे। तो सेव खमनी के लिए जो खमन है वो ठंडे हो गए हैं। इसको मैंने ऐसे हाथ से ही तोड़ के उसको मैश कर लिया है। अब एक बड़ी सी छन्नी लेके ये जो खमन है उसको हम छान लेंगे और उसको छानने के बाद जो बड़े बड़े टुकड़े रह जाते हैं उसको हम फिर से मिक्सचर में ग्राइंड करके फिर उसको छान लेंगे। तो सेव खमनी के लिए क्रम्स तैयार है। इसमें हम तड़का लगाएंगे। तड़का लगाने के लिए मैंने 5 बड़े चम्मच ऑयल लिया है, मस्टर्ड सीड्स, राई, 5 टीस्पून शुगर, 3 हरी मिर्च मैंने चॉप कर दी है, कोरिएंडर लीव्स, धनिया। अब एक पैन में ऑयल डाल दें, 1 चम्मच मस्टर्ड सीड्स, राई, हरी मिर्च, अब उसमें 1.5 ग्लास पानी डाल दें। गैस की फ्लेम हाई कर लें। पानी गर्म हो जाए तब उसमें शुगर डाल दें। शुगर मेल्ट हो जाने के बाद उसमें हम सेव खमनी का जो क्रम्स है वो डाल देंगे। अब उसको बराबर मिक्स कर लें।
गैस की फ्लेम लो कर ले। तो अब ये हो गया है। तो अब हम सेव खमनी तैयार करेंगे। मैंने प्लेट में सेव खमनी ले ली है, उसके ऊपर हम धनिया डाल देंगे। सेव भी डाल देंगे। सेव हम ज़्यादा डालेंगे। अनार के दाने डाल देंगे, पोमेग्रेनेट। तो सेव खमनी अब तैयार है। इसको आप ग्रीन चटनी के साथ सर्व करें। इसकी रेसिपी मैंने ऑलरेडी शेयर कर दी है। सब्सक्राइब हियर एंड प्रेस द बेल बटन फॉर नोटिफिकेशन ऑन न्यू वीडियोज़।